छुप छुप करती आई ट्रेन, झंडी देकर बोली मैं तेज रफ्तार रहना। पटरी पर सीधी दौड़ लगाती, शहर शहर सबको घुमाती। खिड़की से बाहर झांके हम, पेड़ पहाड़ नदी के संग, बस्ती में सब गाना गाते, ट्रेन में सफर बहुत पाते। अब आई बस रंग बिरंगी, सड़क पर भागे जैसे पतंग सी। स्टॉप पे रुके, हॉर्न बजाए, सभी बच्चों को स्कूल पहुंचाए। स्टॉप पे रुके, हॉर्न बजाए, सभी बच्चों को स्कूल पहुंचाए। ड्राइवर दादा धीरे चलाते, ट्रैफिक में भी नियम निभाते। ट्रेन हो या बस की सवारी, दोनों प्यारी, दोनों हमारी हमारी हमारी।